देव मुरारी लाल जी, मकान नंबर 5244। देव मुरारी जी जल्दी आइए। बोले श्री पंडोकर सरकार की, सदगुरुदेवगान श्री हाथीवान जी महाराज की। पास में आइए और पास में आए, माइक उठाइए, बोलो क्या बात है। हमारे पीछे वाली लड़की की वजह से हमारे घर में 4 साल से झगड़े हो रहे हैं। आपके घर में झगड़े हो रहे हैं पीछे वाले लड़के के चक्कर में? लड़के? लड़की हाँ, लड़की की वजह से। लड़की? कौन लड़ता है? मम्मी पापा बहन पत्नी? नहीं, कौन? नहीं, पीछे वाली लड़की, पीछे रहते हैं, पड़ोसी है। अच्छा, तो लड़ाई तुमसे होती है? हमारे पति पत्नी को झगड़े। पत्नी कहाँ है? पत्नी को बुलाया जाए, हाजिर हो। उस लड़की का नाम बता सकते हैं? नीरू। नीरू। नीरू बीरू तो सुना है हमने, शोले में है ना, शोले में है ना बीरू। हाँ, हमने लिखा, सुनिए, सही सही बोलेंगे, मना गलत हो तो मना कर देना। ये क्या लिखा, पढ़ो। नीरू। कहाँ लिखा नीरू? नहीं लिखा। लिखा है। नहीं लिखा? लिखा है। लिखा। झूठ बोल रहे हैं आप। नहीं नहीं, लिखा है। लिखा? हाँ। लोग कहते हैं ये लिखा वो लिखा, हम कहते हैं तुम झूठ बोल रहे हो, दम है तो टोक के दिखाओ। एक लाइन डाल रहा हूं, हमने लिखा है नीरू देवी पर गलत शंका, आपका कोई रिलेशन नहीं है, लेकिन नीरू देवी तंत्र क्रिया करती है, आपकी पत्नी की बेइज्जती कर चुकी है, मकान के पीछे रहती है। सर बिल्कुल सही है सर, यही पंडित बोलो हाँ या ना? लेकिन आपका रिलेशन, आपका चारित्रिक, उसका संबंध आपका नहीं है, लेकिन वो आपको फंसाना चाहती थी, ये बात सत्य है। लेकिन आपकी पत्नी को गंदी गंदी गाली देकर यहां तक की बेइज्जती भी की है, इसलिए आपकी पत्नी को डर है कि तुम्हारी दूसरी महिला हमारे पति को लेकर के हमको कैसे सुना सकती है। बोलो यस और नो? और मैं इतना ही नहीं, सही बात है, मैं प्रमाण देता हूं। आपका मकान नंबर 52/44 है, माधोपुरा में है, पुलिस लाइन में है, और वर्तमान में आप वहीं रहते हैं। सही बात है। पर्ची बनाओ, एक बनाओ, सुंदर बनाओ, छक्का मारो, बाउंड्री पार। बोलो है कि नहीं? यदि हमारा कोई एड्रेस में या हमारे बताने में कोई कमी हो, या आपने किसी को बताया हो, किसी ने रिकॉर्ड किया हो, या आपको यहां आने के पहले किसी ने पूछ लिया हो, या मैंने पूछ लिया हो, तो तुम अपने माता पिता परिवार खानदान सबकी शपथ है। नहीं, किसी ने पूछा, सत्य बताया। पैसा लिए होंगे किसी ने, किसी भाई, वो तो व्यवस्था है। यदि ऐसा है तो बाकी के तो ये दरबार पर्चा दरबार है, लेकिन आने वाले समय में हमारे पंडित श्री शिव ओम जी महाराज मिश्रा जी और उनके सक्षम साथियों द्वारा आयोजन गुजरात की भूमि पर दैविक भौतिक ताप संकट निवारणार्थ पंडोकर सरकार का दिव्य दरबार निःशुल्क होगा। जय हो पंडित सरकार की। और इसमें किसी भी प्रकार का पंडोकर सरकार दरबार किसी से कोई भी जानकारी नहीं लेता है और ना ले सकता हूं, और जिस दिन ऐसी बात आएगी लेने की जानकारी, उस दिन दरबार में बैठना बंद कर दूंगा। और साथ ही प्रमाण आगे चलते हैं। चलो छोड़, भाड़ा जान दो, नहीं क्यों विवाद ले। बता दे जी, कह रहे बता दो, जो उतारे में बैठ गए आप लोगों की। आप मुझे 11,000 रुपए दे दीजिए, है क्या? लेके आओ। बैग में पड़े हैं, बैग के नंबर मैंने लिख दिए हैं, और काली पन्नी में एक 50,000 की गड्डी है और एक 20,000 की है। बिल्कुल सही बात, बिल्कुल सही बात है। एक 50,000 की है और एक 20,000 के आसपास है, और उसमें ऐसी जो पट्टी रखती ना, पन्नी में खिसकाने वाली, यूं उसके अंदर रखे हैं। सही बात है। खोलो। और इसके अतिरिक्त तुम्हारे पास कहीं भी 11,000 रुपए नहीं है। 20 के, 10 के, 50 के जरूर हैं। काय में दिखाओ तो दिखाओ, सब लोग देख ले। है काली पन्नी? अब अंदर क्या है और बाहर क्या हो, फिर गुरु शरण को रोको टोको,
तुम्हारी औखादी क्या है? पर्चा अभी पर्चियां बनाते हो, दूध के दांत नहीं गिरे बेटा। देखो जहां खिसकाने वाली है, निकालो। और इसमें ये नंबर के नोट है, जब पढ़ लो और मिला लो 50 लोग आकर के। यदि ये नंबर ना मिले तो यहां दिखाओ, देखो मिला, दिखाओ दिखाओ। 50,000 है या 20,000? अब हमारे यहां यदि फीस लगती है तो उसके बदले देते हैं। डॉक्टर भी फीस लेता है, हम भी लेते हैं, लेकिन यहां हमने नहीं लिया किसी से भी। लेकिन जिसने भी लिया लिया तो हमारी संज्ञान में है, क्योंकि प्रचारिक कार्य में पर्चा जब होता है, आयोजक कहां से खर्च करेगा? आप सहयोग करिए, निःशुल्क दरबार होगा। बोलो आनंद आया कि नहीं आया? ये नंबर नोट मिलाओ, इसके अंदर ये नोट है भाई साहब, मिलाइए, मिलाइयो, ढूंढो तुम्हारे नोट, ये नोट तुम्हारे अंदर है। मिलाओ, तुम भी मिलाओ, तुम भी मिलाओ, 2-4 लोग और आ जाओ मिलाने वाले। लेकिन पैसे लेके कोई नहीं भगेगा, ये सूरत है, सूरत में पैसे की कमी नहीं, लक्ष्मी के खेले खेल है। मिलाओ। अरे चलो, तुम्हारी जो गिट्टी है ना बड़ी वाली, बाको पहला नोट मिला लो, पहला मिलेगा। दिखाओ ऊपर कौन सा है, लास्ट में 20 कहीं लिखा है? नहीं लिखा? हे हनुमान जी, काहे नहीं लिखो जो। मिलाओ मिलाओ, मिलेगा जरूर, पक्का मिलेगा। मिलाओ मिलाओ भैया। देखो लास्ट में 26-31 है किसी में, 361 है किसी में, लास्ट में अंक देख जाओ, 361, 326, 631, 79-70, 600, 75-600 है, दिखाओ वहां, दिखाओ। जब एक मिलेगा तो सब जरूर मिलेंगे। मैं दीदी मैं इतना करूं कह सकता हूं, तुम्हारा पति प्रेजेंट में नीरू से कोई रिलेशन संबंध नहीं है। भविष्य में पहले क्या किस क्या था मैं नहीं कह सकता, लेकिन प्रेजेंट में नीरू नाम की महिला से कोई संबंध पूर्व में नहीं था, आज नहीं है। बाकी की तो खोलूंगा तो खुलेगी साहब, फिर तो खुल जाएगी। तो दूध का दुल्हा फिर दुनिया में कोई भी नहीं है, पहले तो गलती हुई है, ठीक है ना? कान पकड़ो। चलिए साहब, और आपका जन्म कब का है? 26 जुलाई 1987। जुलाई माने कौन सा महीना होता है? 7। 26 जुलाई 1987, राइट? जी। आप 26 जुलाई 1987, ठीक है, मान लिया हमने। नहीं, हमने ऐसे ही लिखा है, हमने भी लिखा है। खड़े हो भैया। वैसे तो मैं कमरे पे दिखा दूंगा, मैं पढ़ाने की जरूरत ही नहीं है। भाई साहब माइक देना इनको, ये लाइन पढ़ो क्या लिखा है, माइक से पढ़िए। 26 जुलाई 1987 बराबर। बस बैठ जाइए। लेकिन मैं इसमें पीछे का मोड़ इसलिए नहीं दिखा रहा हूं कि पूर्व में गलती तो हुई है, लेकिन नीरू से नहीं, डॉट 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 समाप्त। और प्रेजेंट में कोई गलती नहीं है। ये मेरा आशीर्वाद है। मैं बैठा हूं, मैं आपका आज से भाई हूं धर्म का, और जिस दिन स्थिति होगी उस दिन मैं तुम्हारे सामने खड़ा हो जाऊंगा, ठीक है ना? हटो थे, हो कैसे जाऊंगा वो देख लो आप। हटो, माइक आंखें बंद करो, उठाओ माइक, और थोड़ा भैया टच नहीं करना है, आंखें बंद करो। देखो सामने वहां पे ऊपर दीवार देखो बेटा, उस सामने वहां, यही आके आपको मार्गदर्शन करेंगे। प्रणाम कर लीजिए, यही मेरा वास्तविक स्वरूप है। जय श्री राम। जाओ, लड़ना झगड़ना नहीं है, आज के बाद कुछ नहीं, मैं आपके साथ में हूं, ठीक है? और ये पर्चा दूंगा नहीं, पीछे का दिखाऊंगा नहीं। जाओ भागो, जाओ यस करो। और ये 11,000 रुपए की मुझे चाहिए नहीं है, नो। पंडोकर धाम आओ तब कन्या करा देना, नहीं तो अपने घरे करा देना कन्या। जाओ भागो। बोलिए परम पूजपात सतगुरु भगवान श्री हाथीवान जी महाराज की। पवन कुमार जी वीरवान, पवन कुमार वीरवान को यह फटाफट आइए। एक तमन्ना जीवन की, क्या बात है।
इस गंगा स्नान, ये तो दिमाग में ही घुस गया हमारे। हाँ भाई साहब पास में आइए, वाह सीधे बैठो, हनुमान जी तरफ मुंह करके, माइक उठाइए। कहां से आए हो? हरियाणा से जी। क्या समस्या लेके आए? समस्या जी 3 गुड़िया हो रही हैं और आवाज आ रही थी घर में, मतलब समझ नहीं आया क्या बोला है? अब क्या है ये? धीरे धीरे धीरे, क्या समस्या है? 3 गुड़िया होगी जी। 3 गुड़ियां हो गई, ठीक है। और फिर भी आवाज आ रही है कि लड़का नहीं होने दूंगा। लड़का नहीं आ, आवाज कहां से आ रही? पता नहीं, रात को आकाश में से, पृथ्वी में से, दीवार में से, कहां से? तो मैं ऐसे लेट रहता जी, आवाज आ रही थी जी रात को। काय में आवाज आई? छत पे से आ रही कि दीवार? छत से जी। क्या आई आवाज? लड़का पैदा नहीं होने दूंगा तुम्हारे घर। तुमने सुना? हाँ जी। और किस किसने सुना? मैं नहीं सुना जी। तो ठीक है, छत से क्या लेता? छत बदल दो। क्या नाम पत्नी का? तमन्ना जी। है? तमन्ना जी। वाह, अच्छी सेटिंग हुई। जो हम तो कुछ और गुनगुना रहे थे लेकिन कुछ और हो गया। हमने लिखा पढ़िए, तमन्ना देवी, पति पवन कुमार जी, जाट, पिता वीरवान, आपकी मां का नाम सावित्री देवी है, बालक की प्राप्ति होगी, गर्वासा किला है, 3 पुत्री वर्तमान में हैं, पुत्र होगा आशीर्वाद है, घर में ब्रह्म राक्षस है जो बच्चा नहीं होने दे रहा है। यह ब्रह्म राक्षस का चक्कर है। यदि आप नियम से पंडों का दाम 5 अमावस्या कर लें तो मैं गारंटी देता हूं जे आवाज खत्म होगी और जे आवाज आना बंद और बच्चा होगा आशीर्वाद है। श्री हनुमान जी पंडों का सरकार कृपा करेंगे। पंडों का धाम 5 अमावस्या करने पर ही गुरु कृपा होगी, लाभ होगा, आशीर्वाद है। ठीक है, इसको नियम से Subscribe to channel and press the bell icon and you will never miss new video.